हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे अपने वीडियो पे फनी साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। तो पहले ये वीडियो देखिए। घर वाली हो चाहे बाहर वाली, सबको हैप्पी दीपावली। तो वीडियो देख लिया, ये मेरा एडिटिंग किया हुआ वीडियो था, ठीक है। अब जो मैंने वीडियो शूट किया है कैमरा के सामने, वो भी वीडियो यहाँ पे देख लीजिए पहले। घर वाली हो चाहे बाहर वाली, सबको हैप्पी दीपावली। तो दोस्तों, आप लोगों ने देख लिया है। मैं फ़नी एक दिवाली का जो वॉइस होता है, दिवाली में मैं एक फ़नी वॉइस अपना डाला है, अपना खुद का आवाज़ है, मैं खुद बोला हूँ, किसी से भी लिया नहीं, वो मेरा बोला हुआ है, ठीक है। तो आप भी इस तरीके से कुछ फ़नी वर्ड बोलते हो और वहाँ पे आपको फ़नी साउंड इफेक्ट लगाना है, कॉमेडी साउंड इफेक्ट लगाना है, मीम्स कैसे लगाना है, मैं आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ, ठीक है। और मैं सिर्फ आपको ये नहीं बताने वाला हूँ कि अपने वीडियो पे फ़नी साउंड इफेक्ट कैसे करते हैं। मैं आपको VN ऐप से टेक्स्ट जो होता है, जो आप बोलते हैं उसको लिखना भी टेक्स्ट में लिखा हुआ है ना, वो भी मैं इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ, कवर करने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, ठीक है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करना और चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको यहाँ पे ऐसे ही जेन्युइन कंटेंट मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और मैं आप लोगों को बताता हूँ कि अपने वीडियो पे फ़नी साउंड इफेक्ट कैसे लगाना है, टेक्स्ट कैसे लिखना है, आप जो बोल रहे हो उसे कैसे लिखना है, मैं सभी कुछ मैं आपको डिटेल में बता के देने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। चलिए दोस्तों, मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको VN एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, अगर आपके मोबाइल में नहीं है तो। अगर है पहले से तो कोई बात नहीं, सिंपली आपको VN एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन कर लेने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, ठीक है। प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों, यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों, आपने जो कैमरे के सामने वीडियो को शूट किया है, उस वीडियो को आपको ले लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं उस वीडियो को यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है। तो वो वीडियो को तो दोस्तों, मैं यहाँ पे उस वीडियो को ले लिया है। आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ठीक है। हो सकता है मुझे एडिटिंग बताने में, फ़नी साउंड इफेक्ट बताने में कोई मिस्टेक हो जाए, तो कोई बात नहीं, मैं आपको दोबारा बता के देने वाला हूँ, ठीक है। अगर कोई भी गलती है तो आप मुझे कमेंट में पूछ लेना। और आपको पहले ही बता देता हूँ, एडिटिंग करने में थोड़ा टाइम भी लग सकता है, 15 मिनट भी हो सकता है, 20 मिनट भी हो सकता है, बट कोई बात नहीं। अगर यहाँ तक आपने अभी तक वीडियो देख लिया है तो पूरा देख के जाना, मैं आपको कुछ अलग ही सिखा के जाने वाला हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक ज़रूर देखना, अगर कुछ नया सीखना है तो, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे फालतू पार्ट आता है, ठीक है। यहाँ पे ये ब्लैक कलर में आ रहा है, इसको आपको डिलीट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे नीचे आपको डिलीट का आइकन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे डिलीट कर देना है। डिलीट पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों, लास्ट का जो थोड़ा सा पार्ट है आपको कट कर लेना है। जैसे कि मैं कैमरा बंद करने जाता हूँ ना, तो वो पार्ट को आपको कट कर लेना है, ठीक है। तो देखिए, मैं दूसरे हाथ से कैमरा ऑफ करने जा रहा हूँ, ठीक है, वीडियो को बंद करने जा रहा हूँ। तो थोड़ा दूर इसे कट कर लेना है यहाँ से, इस तरीके से, ठीक है। घर वाली हो अब यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट, अगर आपके वीडियोस पे कोई रुक कर देखे तो मेन इंपॉर्टेंट होता है बैकग्राउंड म्यूजिक, ठीक है। तो बैकग्राउंड म्यूजिक में एक भोजपुरी गाना का जो म्यूजिक है, मैं उसे डाउनलोड करके रखा हूँ, ठीक है। मैं उसी म्यूजिक को यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। कैसे बहुत दिमाग लगाया, म्यूजिक कौन सा यूज़ करूँ, कौन सा यूज़ करूँ, कम से कम 1 घंटा सोचा है मैं, तब जाके एक म्यूजिक मिला है मुझे इस वीडियो के लिए, ठीक है। तो मैं उस म्यूजिक के यहाँ पे पहले ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ले लेता हूँ उस म्यूज़िक के, सॉरी मैंने बताया नहीं आपको डिटेल में, ठीक है। यहाँ पे देखिए, म्यूज़िक का मतलब म्यूज़िक का आइकन रहेगा और यहाँ पे प्लस का आइकन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे म्यूज़िक वाले पे क्लिक कर देना है, ठीक है। म्यूज़िक पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों, यहाँ पे माई म्यूज़िक पे क्लिक करना है। माई म्यूज़िक पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों, म्यूज़िक लाइब्रेरी पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। और उस गाने को मैं ढूंढ लेता हूँ किधर है, ठीक है। तो वो गाना यहाँ पे रहा, मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है, थोड़ी देर के लिए, नहीं तो कॉपीराइट आ सकता है मेरे चैनल पे, ठीक है। तो ये म्यूज़िक है, मैं इसी म्यूज़िक को मैं अपने वीडियो के बैकग्राउंड में यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है।
तो अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो वीडियो मतलब कि सॉन्ग प्ले होगा। अगर आपको वीडियो में लगाना है तो यहाँ पे यूज़ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे यूज़ पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों सिंपल यहाँ पे राइट आइकन पे क्लिक कर देना है नीचे। राइट आइकन पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे म्यूजिक लग चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ पे करना क्या है, जो जहाँ तक देखिए आपके वीडियो पे कहाँ तक वॉइस है, आप कहाँ तक बोल रहे हो, वहाँ पे देखिए लाइन उठा हुआ है। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ठीक है, लाइन उठा हुआ है। तो आपको क्या करना है, जहाँ से आप बोल रहे हो ना, जहाँ से बोलना शुरू करते हो आप, वहाँ से थोड़ा कट कर लेना है। यहाँ पे अपने वीडियो पे क्लिक करके थोड़ा सा यहाँ पे स्प्लिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे स्प्लिट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे एक इफेक्ट लगाना है आपको। ये छोटा जो है ना, जो मैंने अभी इतना दूर में ये पार्ट जो दिख रहा है, इसमें आपको इफेक्ट लगाना है। इफेक्ट लगाने के लिए यहाँ एफएक्स पे क्लिक करना है, ठीक है। एफएक्स पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी एफएक्स अच्छा लगता है उसे आपको लगा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे लगा लिया है। अब स्टार्टिंग में कुछ इस तरीके से दिखेगा, तो देखा। तो आपको जो ये छोटा वाला जो स्टार्टिंग में जो पार्ट है उसके हिसाब से आपको म्यूजिक को भी कट कर लेना है, ठीक है। म्यूजिक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए लाइन सीधा रहना चाहिए। नीचे वाला आपके वीडियो में भी जहाँ से कट है वहीं से आपको म्यूजिक पे भी कट लगाना है, ठीक है। यहाँ पे इसको भी स्प्लिट पे क्लिक करके आपको कट लगा लेना है, आपका जो म्यूजिक है बैकग्राउंड का, ठीक है। मैंने उसको भी लगा लिया है। म्यूजिक पार्ट को जो मैंने कट किया है उसका साउंड आपको पता है पूरा फुल रखना है, ठीक है। जो स्टार्टिंग में म्यूजिक आ रहा है उसको पूरा फुल रखना है, देख लीजिए फुल कर दिया है। फुल कर लेने के बाद दोस्तों आप जहाँ पे बोलना ख़त्म करते हो वहाँ से भी आपको एक कट लगाना है, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ पे मेरे वीडियो के नीचे दिखता है कि मैं कहाँ बोल रहा हूँ, कहाँ साइलेंट हूँ। यहाँ पे लाइन बाय यहाँ पे ग्राफ दिखता है आपको, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से कट लगा लेना है जहाँ आप बोलना ख़त्म कर देते हो, ठीक है। तो यहाँ पे भी मैं कट लगा देता हूँ, ठीक है। दोनों में कट लगा लेना है, म्यूजिक पे भी और अपने वीडियो पे भी, ठीक है। तो यहाँ पे कट लगा लिया है, ठीक है। कट लगा लेने के बाद दोस्तों भी आप जहाँ बोल रहे हो जिस पार्ट में, उस पार्ट का म्यूजिक आपको कम कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे घरवाली हो 8% मतलब 8% में वॉल्यूम में रखता हूँ, ठीक है। घरवाली हो तो यहाँ पे देखिए प्ले करके दिखाता हूँ। घरवाली हो चाहे बाहर वाली, सबको हैप्पी दीपावली। अब इतना तो हो गया, जहाँ से कट हो रहा है यहाँ से आपको वीडियो में थोड़ा कट लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से कट कर रहा हूँ, आपको आगे कर करके कट लगा लेना है अपने वीडियो में, ताकि अलग अलग इफेक्ट लगा सको और अच्छा लगे आपका वीडियो देखने में। तो वीडियो में इफेक्ट लगाने के लिए आपको वीडियो पे क्लिक करना है और फिर इफेक्ट्स पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी इफेक्ट आपको ले लेना है अच्छा सा, ठीक है। तो मैं ये इफेक्ट को ले लेता हूँ और फिर से आपको दूसरे पार्ट में भी आपको इफेक्ट पे जाके क्लिक करके दूसरा इफेक्ट लगा लेना है। यहाँ पे देखिए कुछ जिस तरीके से मैं लगा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए ग्रीन कलर में आ रहा है, लेयर जैसा आपको दिख रहा होगा, इसमें नहीं है, आप देख पा रहे हैं। तो इस पर भी आपको लगा लेना है सभी, मतलब कि जो भी आपको इफेक्ट अच्छा लगता है उस इफेक्ट को आपको लगा लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लगा लिया है इस तरीके से। मैं जल्दीबाजी में बता रहा हूँ मैं आपको, आप अपना आराम से वीडियो को अच्छे से एडिटिंग कर सकते हो, बस मैं एक तरीका बता रहा हूँ आप लोगों को कि कैसे करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको भी ये वाला इफेक्ट ले लिया, तो मैंने इस तरीके से लगा लिया। और लास्ट में जो आपका वीडियो ख़त्म होता है यानी कि एंड होता है, तो यहाँ पे भी आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए वीडियो के पार्ट के बगल में यहाँ पे प्लस का आइकन देखने को मिलेगा, यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्लोज ओपन का एक वो आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए वीडियो मेरा ख़त्म होता है तो क्लोज हो जाता है, शटर गिर जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से शटर ऑफ हो जाता है, यहाँ पे देखा। तो वो वाला जरूर लगा लेना है अपने वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पे इतना कुछ हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ से जो म्यूज़िक कट लगा हुआ है, यहाँ से आप जहाँ से बोलना ख़त्म करते हो वहाँ से आपको एक हंसने वाला भी साउंड इफेक्ट लगाना है, ताकि आपके यूट्यूब वगैरह में भी डालो तो ताकि कॉपीराइट वगैरह नहीं आए गाने के वजह से, क्योंकि वो गाना का म्यूज़िक है, ठीक है। तो यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे फिर से म्यूज़िक वाले सेक्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। म्यूज़िक वाले सेक्शन पे क्लिक करके आपको म्यूज़िक वो हंसी वाला साउंड इफेक्ट ले लेना है। तो चलिए मैं कोई मिलता है तो उसको ले लूँगा। तो यहाँ पे देखिए ये है हंसने वाला मेरा साउंड इफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे तो सिंपली आपको यहाँ पे यूज़ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यूज़ पे क्लिक करके इसको ले लेना है, ठीक है। राइट आइकन पे क्लिक कर देना है, बस। अब देखिए यहाँ से वीडियो प्ले करता हूँ।
तो अब फाइनली आपका वीडियो एडिटिंग हो चुका है, जो म्यूज़िक वगैरह है बैकग्राउंड का वो भी लगा के दिखा चुका हूँ मैं। अब यहाँ पे सिंपली आप जो बोल रहे हो उसको यहाँ पे टेक्स्ट पे कैसे लिख के ऊपर, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में वीडियो में दिखाया, लिखा हुआ आता है, ठीक है। घरवाली हो। तो यहाँ पे लिखना है, सिंपली लिखने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए टेक्स्ट वाले सेक्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे टी जैसा लिखा है और यहाँ पे प्लस का आइकन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और फिर से यहाँ पे आपको फिर से टेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। टेक्स्ट पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों ये वाला को सेलेक्ट कर लेना है, ये यहाँ पे ऐड ए टाइटल बिट ऑफ बॉडी टेक्स्ट, ठीक है, इस पे क्लिक करना है और आपको आप जो बोल रहे हो उसे लिख लेना है। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ घर वाली हो चाहे बाहर वाली, ठीक है, तो मैं पहले लिख लूँगा घर वाली हो, ठीक है, लिख लेता हूँ मैं। तो लिखने के लिए आपको यहाँ पे हिंदी में लिखना है चाहे इंग्लिश में लिखना है वो आप समझ लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हिंदी में लिख के दिखाने वाला हूँ, ठीक है। घर वाली हो, इतना हो गया और यहाँ पे ये आंख मारने वाला इमोजी लगा देता हूँ। अब यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे देखिए टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको कवर पे आ जाना है। यहाँ पे देखिए बहुत सारा सेक्शन मिलेगा, रिसेंट, डिफ़ॉल्ट, कवर। तो यहाँ पे कवर पे क्लिक कर लेना है, यानी कि अपने जो लिखा है उसके लिए कवर एक लगाना। तो कवर में ये वाला लूँगा, सुमीर लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे सुमीर पे ये कवर ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये वाला। तो आप भी इस तरीके से लगा सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे इसका कलर सेलेक्ट करना है, ठीक है। कलर सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे कलर का सेक्शन देखने को मिलता है आपको, ठीक है। यहाँ पे कलर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी कलर अच्छा लगता है आपको ले लेना है। तो मेरे को यही लाल वाला अच्छा लगता है तो यही रहने देते हैं। आप अपना पसंदीदा लगा सकते हो अपने बाद में, ठीक है। यहाँ पे एक टेक्स्ट लग चुका है, ठीक है। आप जहाँ से बोलते हो घर वाली हो तो वहाँ तक ही आपको ये टेक्स्ट को रखना है, ठीक है। तो मैं इतना छोटा कर देता हूँ इसको, यहाँ पे देख पा रहे हैं। घर वाली हो चाहे बाहर वाली। तो थोड़ा और कम कर देते हैं इसको, ठीक है। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ठीक है। घर वाली हो चाहे अब यहाँ पे लिखना है चाहे घर वाली हो, ठीक है। तो सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पे भी लिख लेना है, ठीक है। तो एडिटिंग करना तो मैं बता दिया, अब मैं एक बार तो लिख के बता दिया, अब ज़्यादा बार और लिखे तो एक ही चीज़ होगा ना। तो फिर भी मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ। अगर वीडियो में अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो में देखते रहिए, कोई बात नहीं, वीडियो लंबा होगा आप समझिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फिर से आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर पे यहाँ पे जाना है और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे लिख लेना है चाहे बाहर वाली हो, ठीक है। मैं वीडियो में बोल रहा हूँ चाहे बाहर वाली हो, तो मैंने यहाँ पे लिख लिया है, हो नहीं बोला है, बाहर वाली चाहे बाहर वाली, मैंने इतना ही लिखा है। फिर यहाँ पे फनी वाला इमोजी दे देना है, ठीक है। और यहाँ पे राइट वाले आइकन पे क्लिक करना है और इसको बड़ा कर लेना है। और यहाँ पे देखिए मैं एडिटिंग, यहाँ पे देखिए फिर से आपको अपने टेक्स्ट में एडिट करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे टेक्स्ट पे मैं जाता हूँ और सुमीर वाला को लगा लेता हूँ। इसका भी कलर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। कुछ इस तरीके से इसका भी कलर लाल ही रहने देता हूँ, अच्छा लगता है लाल, ठीक है। तो यहाँ पे इसको भी थोड़ा मैच कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे हो चुका है, इसको भी थोड़ा छोटा कर लेना है जहाँ तक आप बोलते हो चाहे बाहर वाली हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको ये दोनों में आपको क्या बोलता है, मेंशन लगा लेना है। मेंशन किस तरीके से ये टेक्स्ट जो आपने लिखा वो दिखे, ठीक है, इंटर करे। तो यहाँ पे सिंपली इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए देखने को मिल रहा है मेंशन, मेंशन। तो यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो लगाना है लगा सकते हो आप। देखिए कैसा हो रहा है, ब्लिंक हो रहा है ना। तो इस तरीके से आपको इफेक्ट लगा लेना और इस पर भी आपको क्लिक करके यहाँ पे मोशन पे क्लिक करके आपको इस पर बाहर वाली ऐसा लगा लेना है, ठीक है। तो मैंने लगा लिया है। बाहर वाली सबको हैप्पी दीपावली। अब यहाँ पे लिखना है सबको, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सबको। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सबको लिख लिया और यहाँ पे फिर से यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करके यहाँ पे एडिटिंग पे क्लिक करना है, यानी कि अभी उसका काम हुआ नहीं है टेक्स्ट का। फिर से यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से आपको सुमीर वाला ले लेना है कवर, ठीक है। कवर लेने पे यहाँ पे एक अलग कलर में मैं इसको थोड़ा लूँगा। सबको देखिए यहाँ पे लिखा आ गया है, सबको क्लिक कर दिया है, मतलब कि सबको लिख लिया है। यहाँ पे जो मैं वीडियो में बोल रहा हूँ वही लिख रहा हूँ, ठीक है। आपको भी लिख लेना है ऐसे, ठीक है। देखिए एक बार प्ले करके दिखा, घर वाली हो चाहे बाहर वाली सबको हैप्पी दीपावली। अब यहाँ पे
हैप्पी दीपावली लिखना है, ठीक है। जहाँ से गाना म्यूज़िक का साउंड जो बढ़ जाता है वहाँ से, मतलब कि इसके बाद ही सबको के बाद में आपको हैप्पी दिवाली लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं हैप्पी दिवाली भी लिख देता हूँ। हैप्पी दिवाली का मैं थोड़ा टेक्स्ट अलग लिखूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं हैप्पी दीपावली लिख लिया है। और यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और मैं इस पर कवर जो है टेक्स्ट का, ये कवर मैं इसको सेलेक्ट करने वाला हूँ, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पे कलर पे क्लिक करेंगे और इसको आपको बैकग्राउंड में क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से। टेक्स्ट का काम पूरा नहीं हुआ है, उस पर कुछ इमोजी वगैरह भी मुझे लगाना था, मैं भूल गया है। तो सिंपली आपको फिर से एडिट पे क्लिक करके टेक्स्ट पे चले जाना है और यहाँ पे दिया का ऑप्शन दे देता हूँ, मतलब दिया इमोजी दे देता हूँ एक। और यहाँ पे पटाखा फूटने जैसा एक इमोजी दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से आ गया है। और यहाँ पे फिर से एडिट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए हो चुका है। कुछ इस तरीके से मैंने अपना टेक्स्ट लिख दिया है, ठीक है। तो और ये हैप्पी दिवाली जो लिखा है इसको, ये पूरा वीडियो में रहना है, ठीक है। तो इसको मैं पूरा लंबा कर देता हूँ, ठीक है, पूरा लंबा कर दिया है। अब मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ। घर वाली हो चाहे बाहर वाली, सबको हैप्पी दीपावली। तो अभी बोल रहे होंगे कि कहीं कहीं ब्लैक दिखता है, तो भाई अभी वीडियो एडिटिंग कर रहा है तो कहीं कहीं ब्लैक दिखता है। अगर मैं एक्सपोर्ट करके दिखाऊं वीडियो तो पूरा अच्छा, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था मैं आपको, ठीक है। तो यहाँ पे एडिटिंग करने समय सही से दिखता नहीं है, वर्क मतलब कुछ प्रॉब्लम है, क्योंकि मैंने यहाँ पे कट कट लगा दिया है ना, इस वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, कहीं कहीं नहीं दिखता है, ब्लैक दिखता है, ठीक है, इस तरीके से। तो कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे वीडियो को एक्सपोर्ट नहीं करता हूँ, मैं एडिटिंग करना बता दी हूँ। अगर आपको एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करना है एक्सपोर्ट पे और सिंपली आपको यहाँ पे नीचे एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं अभी एक्सपोर्ट नहीं करता हूँ, ठीक है। आई होप कि आप लोग वीडियो में फ़नी साउंड इफेक्ट लगाना सीख गए होंगे। अगर आपको इतना सीखने के बाद भी अगर कुछ डाउट रह गया है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और नहीं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको एडिटिंग करना सिखा दिया है, फ़नी साउंड इफेक्ट के लगाना सिखा दिया है, वीडियो में बैकग्राउंड म्यूज़िक कैसे लगाना है मैं आपको ये भी बता दिया है, ठीक है। जैसे कि मैंने किसी भी गाना का म्यूज़िक उठा के मैंने लगाया अपने वीडियो में, आप देखे होंगे, मतलब देखे क्या, देखे ही है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप आगे भी आपको ऐसे ही वीडियो देखना है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ताकि मैं जब भी वीडियो ऐसा अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।